दोस्तों, जिंदगी में एक प्रचलन है। लोग कहते हैं कि हमें भर पेट खाना खाना चाहिए, भर पेट पानी पीना चाहिए। उसी प्रकार लोग ये नहीं कहते हैं कि हमें भर पेट श्वास लेना चाहिए। दोस्तों, ये तो हुआ प्रचलन, कहावत है जो लोग कहते हैं, पर हम सब ये नहीं सोचेंगे। तो आखिर हम भर पेट सांस लेते हैं कब? क्या ले पाते भी हैं या नहीं? तो इसका आंसर है हाँ। हम लोग भरपेट श्वास लेते हैं जब हम गहरी नींद में सोए हुए रहते हैं। उस समय हम भरपेट श्वास लेते रहते हैं, और जब तक हम गहरी नींद में रहते हैं तो श्वास हमारे शरीर के हर कोशिका में पहुंचते रहता है, जिससे हम जब जागते हैं तो हम अपने आप को ऊर्जावान महसूस करते हैं। तो हम भरपेट श्वास सोते समय लेते हैं जब हम नींद लेने लगते हैं। तो जब हम सोए हुए रहते हैं तो हम गहरी श्वास क्यों लेते, प्रश्न उठता है। लेकिन जब हम जागृत अवस्था में रहते हैं तब हम गहरी श्वास नहीं लेते। ये भी एक प्रश्न है। तो आखिर ये वजह क्या है? इसका वजह है हमारा माइंड। माइंड में हमारे पास वो सेव है या आदत जो हम गहरी श्वास लेते हैं। हम जो भी काम करते हैं सब हमारे माइंड में सेव होते रहता है, और जिस माइंड में सेव होता है उसे हम अवचेतन मन ही कहते हैं। अवचेतन मन में हम जो भी काम करते हैं दिन में जागृत अवस्था में, वो सारे हमारे अवचेतन मन में सेव होते रहते हैं। अवचेतन मन का तात्पर्य है कि भंडारण, विचारों का भंडारण। हम जो याद करते हैं वो सारे हमारा याद अस्त अवचेतन मन में रहता है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि हम वो आदत जो हम सोने के बाद जब हम गहरी नींद में पहुंच जाते हैं तो वो आदत हम पे हावी हो जाता है, और उस आदत के अनुसार हम गहरी श्वास लेते रहते हैं। तो आखिर जागृत अवस्था में यानी चेतन मन के द्वारा हम उस आदत को क्यों नहीं ला पाते हैं जिससे हम गहरी सांस लेते रहें? तो इसका मुख्य वजह है हमारी आदत। हमारे पास प्रश्न ही प्रश्न है, हजारों प्रश्न आते हैं। अर्थात हजारों काम, और हर काम करते हुए हम अपना आदत नहीं बना पाएंगे कि हम उसे फास्ट गति से या धीमी गति से या मध्यम गति से काम करते हुए या बोलते हुए हम गहरी श्वास लेते रहे। हमने वैसे अवस्था में आदत ही नहीं बनाई, इसी वजह से हम श्वास गहरी नहीं ले पाते। अर्थात इसका एक प्रश्न चिन्ह है, वो ये है कि हमें हर प्रश्न का आंसर पता नहीं रहता, और आंसर पता भी रहता है यानी हमारे भंडारण में वो उसका आंसर है, लेकिन इतना धूमिल है कि हम उसे खोजते रहते हैं। अर्थात अब ये धूमिल जो है उसको हम ताजा कैसे करें? पर ताजा जो इस तरह से कर हमें आ जाता है, मिल जाता है, कहीं से भी मिले, तो अब उसे हमें रिमाइंड करते रह, और इस तरह से फिर वो हमें ताजा रहेगा कि हम जैसे ही प्रश्न बोले और उसका उत्तर हम अपने सोच करके अवचेतन भंडार से निकाल सके तुरंत। तब हमारा मन शांत रहेगा,
अब मन शांत रहेगा तो श्वास हमारा सही रूप से चलते रहे। अब ये मन शांत प्रश्न का उत्तर ढूंढने में ही नहीं है, काम में भी है। कोई काम कर रहे हैं, अब उस चीज का हमें आदत नहीं है काम करने का, हमें जरूरत पड़ गया कि भाई जल्दी जल्दी करो। अब जल्दी जल्दी हम करने लगे तो अभ्यस्त नहीं है, यानी हमारा माइंड में वो रिकॉर्ड नहीं है कि हम इसको तेजी से कर सकते हैं। इस वजह से चाह रहे हैं, हम कर रहे हैं, लेकिन हम अपने आप को परेशान महसूस कर रहे हैं। तो इस तरह से हमारा श्वास धीमा होने लगता है, हम उसे मस्ती के साथ नहीं कर पाते। तो जागृत अवस्था में चेतन मन के द्वारा जो हम कार्य करते हैं उसे ढंग से नहीं कर पाते, और करते हुए हम गहरी श्वास नहीं ले पाते। कारण यही, तो हम अपने आप को ऐसा बना लें कि हम श्वास जो है गहरी लेते रहें। उसको लेने के लिए कई प्रक्रिया है। एक तो है श्वास की हम आदत डालें, यानी जागृत अवस्था में हम श्वास पे ध्यान करके ज्यादा से ज्यादा समय के लिए, पहले 10 सेकंड के लिए करें, फिर 20 सेकंड के लिए करें, फिर 30 मिनट, फिर 50 मिनट, और इस तरह से प्रतिदिन अभ्यास करते रहे तो हम गहरी श्वास ले सकते हैं। क्योंकि हमारा फिर आदत बन जाएगा जागृत अवस्था में लेने का। सुप्त अवस्था में तो हम कर ले ही लेते हैं, जागृत अवस्था में हम नहीं कर पाते। अब दूसरा चीज है कि हम काम भी करेंगे, जागे हुए हैं तो काम तो मिलेगा। तो हम अपने आप को, काम को इतना निखारें, यानी ध्यान से इतना करें। एक तरह से कहा जाता है कि एक बार कर लिए तो हमें याद हो गया, अब उसे आप मुझसे जैसे करवा लो। तेजी से तेजी कर सकते हैं, धीमे से धीमे कर सकते हैं, तो हमें परेशानी नहीं होगा। और परेशानी नहीं होगा तो हम मस्त होके, मन खुश रहते हुए हम वो काम कर लेंगे। क्योंकि हमें काम करने की आदत हो गया है। जो है गहरी रूप से जिसके कारण हमें धीमी रूप से नहीं चलेगा, गहरी रूप से चले। तो हम आज श्वासों पे बात कर रहे हैं। श्वास का मूल वजह यही है, एक तो श्वास न, गहरी सांस न लेने की आदत। तो अगर हम ज्यादा से ज्यादा स्वस्थ रहना चाहते हैं, हमें बीमारी अगर है, गहरी बीमारी है, और हम बार बार बीमार पड़ते हैं, तो हमें सबसे पहले है कि मोबाइल कम से कम देखें, क्योंकि ये सब नेगेटिव पॉइंट। अच्छा रहेगा जितना ज्यादा चुप रहें, इससे हमारा मन शांत रहेगा और तो ध्यान देंगे श्वास लेने। मोबाइल देखते हैं तो एंजॉय लेते रहते हैं, मस्ती है, आनंद में रहते हैं। लेकिन होता क्या है कि हम उसमें इतना ध्यान केंद्रित कर लेते हैं और हम अपने दिमाग की आदत बना लिए हैं कि हमें देखना है, और हम देखते ही रहते हैं। इस वजह से छोड़ने की इच्छा नहीं करता है। हम देखने पे ज्यादा ध्यान लगाते हैं, हम श्वास पर ध्यान कम कर लेते हैं। तो अगर लगातार हम अब 18 घंटा जगे हुए हैं, अगर इसमें से बहुत समय के लिए हम मोबाइल देखते हैं, तो श्वास का दिक्कत होगा, कमी होगा। तो हमें अकबकाहट नहीं हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। तो अकबकाहट नहीं होगा, लेकिन हमारे शरीर में ऑक्सीजन जो है कम मात्रा में जा रहा है, धीमी मात्रा में जा रहा है। तो इससे क्या हुआ कि हमारे कोशिका धीरे धीरे कमजोर होते रहते और हमें कई बीमारियों का भी जन्म होता है।
तो हम समझ पाते हैं। उसके पहले सामने कोई लक्षण दिखाई नहीं देता। अगर लक्षण दिखाई ही दे रहा है तो हम लोग के पास इतना सर्टिफाइड विश्लेषण नहीं है। कि इसी हम वजह से जान जाएं कि नहीं कि अब अगर हम हमें बीमार पड़ने वाले बीमार हैं। रहते हैं तो खास करके उन भाइयों बहनों को कि मोबाइल कम से कम देखें, ज्यादा से ज्यादा आप प्रेजेंट में रहें, तो हम श्वास बढ़िया से ले पाएंगे। गहरी श्वास लेने की आदत डालें। तब आपकी स्थिति वो हो जाएगा कि आप मुकाबला स्वस्थ व्यक्ति से करने लगेंगे, क्योंकि आपका फिर बीमारी जो आप महसूस करते हैं कई तरह से बीमारी से ग्रसित रहते हैं, वो सब ठीक होने लगेगा। तो श्वास का बहुत बड़ा प्रभाव हम लोग के ऊपर पड़ता है। जिम्मेवार श्वास है, लेकिन हम लोग इसको नहीं मानते हैं। हम लोग क्या कहते हैं, खाना हम कम खाए होंगे, प्रोटीन कम लिए होंगे, हमें इन्फेक्टेड पॉल्यूटेड खाना जो है हमें मिलता है, जल भी पॉल्यूटेड मिलता है। हम फिर हजार तरह के बातें को करते रहते। हम जिम्मेवारी अपने से नहीं ले सकते। हम जिम्मेवारी किसी और पे टालना जानते हैं। तो ये हम लोग की आदत होता है। तो हमें इस बात को समझना चाहिए कि हम श्वास को ढंग से लें, गहरी से गहरी लें, जागृत अवस्था में भी, काम करते हुए भी। तो उसके लिए हमको काम करते हुए भी ध्यान देना पड़ेगा श्वास पे, कि हम श्वास अभी कैसे ले रहे हैं, गहरी ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। और आदत डालें गहरी श्वास लेकर के काम करने, गहरी श्वास लेकर के चलने का। पैदल हम चल रहे हैं, टहल रहे हैं, तो यानी हर क्षेत्र में आप ये चीज को लागू करते रहे। एक प्रश्न और उठता है कि जब हम चिंता करते हैं तब हमारा श्वास धीमा हो जाता है। जब हम बोलते हैं तब हमारी श्वास धीमा हो जाता है। जब हम गुस्सा करते रहते हैं तब हमारी श्वास धीमा हो जाता है। जब हम पढ़ाई करते रहते हैं तब हमारी श्वास धीमा हो जाता है। माने गहरी श्वास हम नहीं लेते। तो ये सब आदत के फलस्वरूप होता है। आप विश्वास के साथ आप चिंता भी करेंगे तो आपका गहरी श्वास रहेगा। आप पढ़ाई भी करते रहेंगे तो गहरी श्वास रहेगा। लेकिन हर क्षेत्र में आप करें जरूर, और करते हुए आप ध्यान ये भी देते रहें कि हमें श्वास लेना है और चिंता भी करना है। तब आप चिंता भी कर लेंगे और श्वास भी गहरी ले लें। अब ये मैं विचार बोल रहा हूं तो इसमें अटपटा सा लगेगा, क्योंकि यह बहुत आत्मबल की आवश्यकता है, आत्मविचार की आवश्यकता है। आप इसे करेंगे तो शुरुआत में थोड़ा सा हो सकता है, लेकिन आप विश्वास के साथ इसे अभ्यस्त रहे, प्रयास करते रहे, तो आप देखेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर मान लिया मैं सोच रहा हूं, यही ना प्रश्न यही उठता है, मैं सोच रहा हूं
तो ठीक है, आप सोचिए, सोचिए और लिखिए। तो आप क्या क्या सोच रहे हैं वो सब लिख रहे हैं। और इस तरह से आप एक डायरी बना लीजिए कि हमने आधा घंटा सोचा या 1 घंटा सोचा, तो हम एक एक पैराग्राफ या 2 पैराग्राफ यानी 2 पन्ने का या 1 पन्ने का हम लिख लिए। समय हमें इतना लगा सोचने में, तो वाजिब सी बात है श्वास तो धीमा रहा ही होगा, श्वास आप ले नहीं रहे हो। अब आप कोई टॉपिक नया लीजिए, न्यू टॉपिक, अब आप उस पे सोचिए। लेकिन अब क्या करना है आपको कि उस टॉपिक पे सोचना है और ध्यान श्वास पे भी रखना है कि श्वास भी हमारा चलते रहे, गहरी हम लेते रहें और सोचते भी रहें। गहरी श्वास लीजिए और सोचिए और लिखिए क्या आपने सोचा। कहानी, एग्जाम्पल कहानी है, कोई आप कहानी लिखना चाह रहे हैं तो लिखिए और सोचिए। इस तरह से आप 1 पन्ना या आधा पन्ना शुरुआत में लिखिए, लेकिन श्वास पे ध्यान देते हुए, अर्थात प्रेजेंट में रहते हुए आप सोचते हुए और गहरी श्वास लेते हुए आपने आधा पन्ना या 1 पन्ना कंप्लीट किया और टाइम भी लिख लीजिए कि इतना समय लगा। तो आपको पता चल जाएगा यहाँ पे कि रियलिटी है कि हम सोचते हुए भी हम गहरी श्वास ले सकते हैं और हम लिख पढ़ भी सकते हैं। अब ये जो आप कर रहे हैं, ये जो आदत बनाए आप कुछ ही समय के लिए बनाए, तो आपका जो मेमोरी में वो सेव हो रहा है, अब चेतन मन में वो सब सेव हो रहा है। अब नेक्स्ट समय आपको ये काम करना होगा, तो आपका जैसे आप काम करने के लिए बैठे हैं कि मुझे गहरी श्वास भी लेना है और चिंतन भी करना है, सोच सोच करके कहानी बनाना है, तो आप इसे और भी आराम से और गहरी श्वास लेते हुए आप कर लेंगे, कहानी बना लेंगे सोच सोच करके। और अब जो है आपकी गहरी श्वास जो है कल से आज आपका और बढ़िया रहेगा, लयबद्ध रहेगा। तो अब ये प्रश्न जो है इसका उत्तर मिल चुका है कि सोचने से हम श्वास हमारी धीमा हो जाता है। अब ये आपने खुद गलत सिद्ध कर दिया कि सोचने से श्वास धीमा नहीं होता है। कौन कहता है? तो उसी तरह से हम हर काम करते हैं तो हम ध्यान दें अपने श्वासों पे, और श्वासों पे ध्यान देते हुए आप जैसे कोई काम कर रहे हैं, घर में बर्तन मांज रहे हैं, सामान सरिया रहे हैं, तो हमको इस पे भी ध्यान देना है कि हमारा श्वास का जो गति है वो धीमा ना हो। यानी सीना हमारा फूल रहा है, पेट भी फूल रहा है, पेट भी पचक रहा है, इस तरह से हमको, यही तो है ध्यान देने का, हम इसी से महसूस कर सकते हैं।
तो आप काम के क्षेत्र में भी ये काम करेंगे और आदत बनाएंगे इस तरह से, तो आप वहां पे भी गहरी सांस लेंगे और आदत बनाएंगे। और हमने एक प्रयोग किया है, वो प्रयोग है हमारा सर्वप्रथम था, सोचने पे नहीं था, हम चलते हुए ये काम किए थे। हम प्रतिदिन टहलते थे, चलते थे, या कोई काम के वास्ते जाते थे, ड्यूटी जाते थे, तो हम पहले के हिसाब से हम चलते जा रहे हैं। श्वास हमारा धीमा है और हम इधर देख रहे हैं, उधर देख रहे हैं, देखते जा रहे हैं और चलते जा रहे हैं। श्वास हमारा कैसा चल रहा है इस पे हम गौर नहीं कर रहे हैं। और इस तरह से बरसों बरसों चलते रहा। तो जब हमारे पास विचार आया ये विचार कि हम क्या चलते हुए जो हमारा धीमी गति से श्वास है, तो क्या मैं इसको तेज कर सकता हूँ? तेज करते हुए यानी गहरी सांस जो है उस अवस्था में पहुंच करके हम श्वास लेते हुए चल सकते हैं। तो हमने प्रयोग किया। तो इसके लिए मैंने अपना उदाहरण बनाया कि जब मैं चल रहा था तो हम श्वास इतना ले रहे थे कि हमारा श्वास की आवाज हमारे कानों में पड़ रहा था। अर्थात इस तरह से तो यहाँ पे आपको ऑडियो में भी आवाज आ रहा होगा श्वास का हमारा। और इस तरह से हम पैदल चल रहे थे। तो दोस्तों, सबसे पहले मैंने इसका उदाहरण अपने आप पे लागू किया था चलते हुए, और मैं लगातार चल रहा हूं, अपना रास्ता को देखते हुए चल रहा हूं और श्वास पे ध्यान देते रह रहा हूं। और मैंने 1 मिनट से 2 मिनट तक चलते रहा और उस पर ध्यान देते रहा। तो अचानक जो है मैं किसी सुंदर सा बिल्डिंग पे ध्यान चला गया हूँ। तो मैं देखने लगा और चल भी रहा हूं। और इसी तरह से सभी के साथ होता है। कोई बस आ रहा है सुंदर सा, तो हमारा ध्यान एकाएक वहां पे चला जाता है। तो मैंने देखा कि जब वहां से मैं वापस आता हूं, मैं मगन हो गया, देखने लगा उधर। तो मैं रिटर्न होता हूं चलते हुए, क्योंकि मेरा काम तो कुछ और था जो हम कर रहे थे, श्वास लेते हुए तेजी से चलने का। तो जब अपने ऊपर ध्यान देते हैं कि मैं वो कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं, श्वास ले रहा हूं कि नहीं ले रहा हूं, तो देख रहा हूं कि उसमें कोई रुकावट नहीं आया। हमारा श्वास तेजी से चल रहा था और हम देख भी रहे थे। अर्थात हम किसी चीज को गहराई से नहीं देखें, नॉर्मल तरीका से देखें। ये ध्यान रखें कि हमारा श्वास भी चलते रहे और हम उसे देखें भी। अगर गहराई से भी देखना है तो आप देखिए, लेकिन हमारा यहां से ध्यान नहीं हटना चाहिए। श्वास पे भी ध्यान लगा हुआ रहे और हम उस चीज को देख भी सकते हैं गहराई से। यानी अब हम गहराई दोनों तरफ बांट दिए और इस तरह से हम श्वास भी ले रहे हैं और ध्यान से देख भी ले रहे हैं। तो इस तरह से हम अब कई काम करने, एक तो हम पैदल चलने वाला बता दिया आपको, दूसरा बता दिया सोच करके लिखने वाला,
तीसरा दोस्तों, कोई काम करते हुए आदत डालिए। हर प्रश्न में, हर काम में हम ऐसा आदत डालें करते हुए। अब एक नया प्रश्न लाता हूं। जैसे मान लिया कोई बताते हैं, हमसे प्रश्न करते हैं कि देखिए, आप डोनाल्ड ट्रंप को जानते हैं? तो बोलेगा हाँ मैं जानता हूं। तो क्या आप उनके बारे में बता सकते हैं? डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा कितने किताबें अभी तक उनके हाथों से लिखा जा चुका है? तो हमें अगर पता है या नहीं पता है, हम सोचेंगे। तो सोचेंगे कहाँ? हम अपने शब्दों के भंडार जो हमारे पास है, याददाश्त के भंडार है, हम उसमें जाके सोचेंगे। यानी हमारा जो माइंड दूसरा है, अवचेतन मन, उसमें हम ध्यान लगाएंगे कि क्या लिखा था या नहीं लिखा था। तो लिखा तो कितना लिखा। तो अगर नहीं पता चल रहा, तुरंत जानकारी प्राप्त कर लेते हैं, तो हम तुरंत उसका उत्तर दे दें, नहीं सर हमें पूरी तरह से पता नहीं है कितना लिखा क्या लिखा। तो इस तरह से आप बच जाएंगे। क्या बचेंगे? आपका ध्यान वहां नहीं लगेगा पूरी तरह से आंसर ढूंढने में। आप तुरंत वापस आ जाएंगे। आप वापस आ जाएंगे तो क्या होगा? आपका एक आदत है जो आप बना रखे हैं, श्वास पे। तो गहरी श्वास पर आप ध्यान दे देंगे तो गहरी श्वास चल रहा है, आप बात सुन रहे हैं। तो इस तरह से हम बचने का प्रश्न करें। या तो हम ऐसे लग जाएंगे, सोच रहे हैं, मुझे थोड़ा सा याद आ रहा है। तो होता क्या है, जब हम उस अवस्था में जाते हैं, सोचते रहते हैं, क्योंकि डीप जा रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, तो हमारा श्वास जो है उस समय बहुत धीमा हो जाता है। शुरू में तो रुक ही जाता है ढूंढने के चक्कर में, बाकी फिर चालू हो जाता है, लेकिन श्वास पूरी तरह से नहीं रहेगा, धीमा ही रहेगा। तो हम तुरंत वापस आ जाएं और ये आदत बनाएं। जब भी कोई प्रश्न चिन्ह आता है, वहां पे श्वास हमारा रुक जाता है, तो फिर धीमा हो जाता है, अगर हम आंसर ढूंढने लगेंगे तो। अर्थात हमारे पास जो भी आंसर है, हम उसे इतना रिवाइज करें कि जवाबी हो, किसी चीज का फट से आंसर दे दें। इस तरह से हम अपने मेमोरी में याददाश्त को बनाएं। और ये हो सकता है कब? बार बार रिवाइज करने से। तो आप इस चीज से बच सकते हैं। आप अपने अवचेतन माइंड में ज्यादा देर तक नहीं रहना पड़ेगा, आप ज्यादा सोचते नहीं रहेंगे, क्योंकि आप इतना अभ्यस्त हैं कि आप फट से सोचते हैं, और क्योंकि आप रिवाइजिंग करते हैं, इसलिए तुरंत उत्तर मिल जाता है और आप बताने लगते हैं। और अगर बढ़िया से नहीं याद किए हैं तो थोड़ा सा लाइन बोलिएगा, हाँ सर ये चीज था, हाँ राम ने रावण को मारा था, और रात में मारा था कि दिन में मारा था। तो इस तरह से सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगा, तो आप उस चीज से बच जाइएगा। तो ये सब रिवाइजिंग का चीज है। तो आप ऐसा रिवाइज करें। अगर पढ़ाई भी कर रहे हैं तो मन से कोई भी काम करेंगे तो आप जब सवाल जवाबी बन जाएगा आपका, आप फट से आंसर दे देंगे, उत्तर दे देंगे। आपका बचत यही होगा
कि आपका श्वास जो है गहरी या नॉर्मल चलते रहेगा। आप ज्यादा वहां पे फंसेंगे नहीं। फंसेंगे तो सांस रुकेगा, धीमा होगा। धीमा होगा तो लॉस हमारा ही होगा। तो श्वासों के बारे में ये जो आज का मेरा विचार था, आप लोगों को कैसा लगा? अच्छा लगा होगा थोड़ा सा भी तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। और जो आपके समाज में, परिवार में अगर कोई ज्यादा परेशान है अपने बीमारी से, तो उनके लिए ये लाभ होगा। नमस्कार।